ये आवाजें कैसे आती होंगी? ये आवाजें आती हैं लब टप। एमजे सर के वोकल कॉर्ड्स की जान निकल जाती है। इट्स नॉट इजी। बेटा मुस्कुराहट के साथ पढ़िए, ये आवाजें कैसी आती होंगी? लब टप, लब टप। समझिए, लब लंबे समय, और इशारा भी समझिए। ऊपर एवी वॉल बंद हो रहे हैं, नीचे सेमिनल वॉल बंद हो रहे हैं बच्चों। याद कीजिए, लब लंबे समय के लिए आ रहा है पर मोटी आवाज है लब। डब कम समय के लिए आ रहा है पर पतली आवाज है टप। यानी आवाजें ऐसे आती हैं लब टप, लब टप, लब टप, लब टप। वहां बैठे बैठे आप भी तो कर सकते हैं बच्चों मेरे साथ, लब टप, लब टप, लब टप। ये आपको समझ में आ रहा है? अब समझिए बच्चों, ये जो आवाजें आ रही हैं, ये जो है इन वॉल्व के जो फ्लैप है उनके टकराने की वजह से आ रही हैं। पर बेटा याद कीजिए, ये जो फ्लैप होते हैं ये मस्कुलर होते हैं, टकराते रुक जाते हैं लब टप, लब टप। कल को मान लो बच्चों इन वॉल्व में कोई डिफेक्ट हो जाए, मान लो बच्चों इन वॉल्व में कोई डिफेक्ट हो जाए, जैसे एक डिफेक्ट होता है वाल्वुलर स्टेनोसिस। बेटा ये वॉल्व बहुत ही कमजोर हो जाते हैं, पतले हो जाते हैं, और जब ये कमजोर हो जाएंगे बच्चों तो ये थोड़ी देर फड़फड़ाते रहेंगे, टकराते रहेंगे। तो इन वॉल्व में डिफेक्ट की वजह से कुछ आवाज मरमर